हेलो फ्रेंड्स, तो आपका स्वागत है हमारी एक और न्यू वीडियो में। गाइस, मेरे साथ कुछ इसमें ऐसे ऐसे मोमेंट्स हुए ना, तो आपको देख के ना हंसोगे। तो आप चलो चलते हैं वीडियो के साथ में। तो इसमें मैं ज़्यादा वॉइस रिकॉर्ड नहीं करूँगा, तो बस आप वीडियो का मज़ा लीजिए। देखना तो बस आप लोग इस मोमेंट को क्या होता है यहाँ पर। आज आंधी मैंने पेड़ के ऊपर लटका रह गया। सबसे बुरा तो यहाँ पर मेरे साथ होता है कि मेरी दोनों गनों की एमओ भी ख़त्म हो जाती है। और देखना इस मोमेंट पे, देखना आप लोग। बस मैं तो यहाँ पे बाल बाल बच गया, मेरे बंदे ने मुझे बचा लिया, वरना मैं तो खत्म ही था। इस मोमेंट में मेरे दोनों गनें एमओ ख़त्म हो गई थी भाई, क्या बताओ इसमें। बट मेरा बंदा मुझे बचा लेता इस मोमेंट पे। मेरी है मैं ऊपर अब मैं रिकॉर्ड नहीं कर रहा हूँ। अगर रिकॉर्ड करूँ तो गेम प्ले मेरे बनने हैं अच्छे अच्छे। और जब बैटिंग में तो इस पे यूएमपी 9 लेनी होगी, इस पे डीपी पड़ी है। है नहीं लेम से लूसी नहीं तो मैंने तो ऊपर किल ले ली। इसमें नॉक कर जाना है तो उसमें मुझे आप एक आज अब बंदी आई थी स्कोर पे स्कोर आई, लेकिन फिर भी इतनी मेरे तो 5 किलो मार लूसी बता रहे कहाँ एनर्जी ड्रिंक ले कितने 10 यार 3 ड्रिंक है मेरे पास, एक तो मैं लूंगी। तो क्या बताइए वो मैं पीछे ऊपर चढ़ कर आता हूँ, संभल कर रखना अकेले फाइट में, अकेले मत जा। मुझे इस अपार्टमेंट में अब 2 बंदे मिलते, तो मेरे पास ये सिचुएशन थी, तो एक को नॉक करूं या फिर आगे बढ़ूं। मैं एक को नॉक कर देता हूं, तो इसी से मैं आगे को एक करता हूं।
तुरंत नॉक करने के बाद हम तुरंत पर रश कर देते हैं। तो इस मोमेंट पर देखना मेरा क्या होता है। बस मेरे पास थोड़ी सी एचपी बची थी। अगर भाई मेरा बंदा वहाँ पर नहीं आता तो खत्म ही हो जाता। वैसे मैंने दोनों बंदों को नॉक ही कर दिया था, लेकिन भाई समझ लो मोमेंट पर क्या होएगा। स्कूप हो तो दे। तो पीछे बंदे फाइट ले रहे थे, जब मैंने सोचा थोड़ा हील कर लिया तो फिर आगे बंदों को मारा जाए। थी एक बग्गी तो मेरे बंदों से मारने जा रहा था, लेकिन किस्मत देखो भाई मेरे साथ क्या होता है यहाँ पे। भाई वो तो बग्गी वाला मेरे को चलाने पे चल रहा था, तो तुला था बस मुझे चढ़ा ही देगा, लेकिन बस मैं बच गया। तो मेरा बंदा पे क्या कहता है, मुझसे पिल लेता तो क्या चल जाता। थी एक डांस के जहाँ पे दो बंदे होते हैं। मेरा बंदा तो उसमें से एक बंदे को नॉक ही कर देता, लेकिन मैं तो उनकी गाड़ी फोड़ने में लग जाता हूँ। करूंगा लूट के नाम कुछ नहीं। अब बस दो बंदे रह रहे होते हैं, लेकिन वो दो बंदे देखना ऐसा लगता है कि साले नशाबंदी करके लेटे हो। देखना दोनों बंदे लेटे कहाँ पे होते हैं। अब मैं पूरी कोशिश करता हूँ यहाँ पे दोनों बंदे का किल लेने की, लेकिन मेरा बंदा के पास होती है नहीं। बंदा मेरे दोनों ही किल चुरा लेता है। देखना मैं दोनों बंदों को कितना डैमेज दूंगा, लेकिन मेरे दोनों किल ही मेरा बंदा चुरा लेता है। और भाई यहाँ पर बस देखना लास्ट मोमेंट पे क्या क्या हो रहा है। ये लास्ट बंदे को मैं कितना डैमेज देता हूँ, लेकिन बंदा मरता ही नहीं है, किल ही नहीं होता है। देखना कितना मैं उसे डैमेज दे रहा हूँ। और भाई बस यही देखना मैं किसे कितना डैमेज दे रहा हूँ, लेकिन ये किल देखना किसे जाएगा, बस देखते रहना। ये किल भी मेरे बंदे ने चुरा लिया। तो हमारा गया था चिकन डिनर। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट। हमें आप लोगों की बहुत सपोर्ट की ज़रूरत है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।